السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اما بعد، میں آپ سارے کے سارے بچوں کا اور بڑوں کا بھی استقبال کرتا ہوں ہمارے پروگرام کلرز آف اسلام میں. میرے پیارے بچوں، آج کے ایپیسوڈ میں آپ کو ایک بہت ہی قیمتی اور پیارا اور بہترین سا گفٹ ہم دینے چاہتے ہیں. آپ سب بچوں کو ایک بہت اچھا گفٹ دینا چاہتے ہیں. اور گفٹ ایک ہوتا ہے، سپوز فار ایگزامپل، کو اگر آپ کو چاکلیٹ دے تو آپ کو اچھا لگے گا، برا لگے گا؟ بہت اچھا لگے گا. چاکلیٹ کھائیں گے آپ، اچھا سا ٹیسٹ آئے گا، پھر کھا کر کے چاکلیٹ ہضم ہو جائے گی. ہضم کرنے کے ایک مہینے بعد یا ایک سال بعد ٹیسٹ محسوس ہوگا؟ نہیں، ایک مہینے بعد ٹیسٹ آ رہا ہے، اور کتنی اچھی چاکلیٹ ہے. لیکن میں آپ کو جو گفٹ دینا چاہتا ہوں، اس کا ٹیسٹ آپ کو کنٹینیوس روز ملتا رہے گا انشاءاللہ. اتنی پیاری سی چیز ہے. اور وہ کیا ہے آپ کو پتا ہے؟ ایک بہت اچھی پیاری سی بات ہے جو آپ انشاءاللہ اس کا آپ کو فائدہ روز مل سکتا ہے انشاءاللہ. سب سے پہلے میں آپ کو دو حدیثیں سناؤں گا، دونوں حدیثیں صحیح مسلم کی ہیں. حدیثیں پہلے آپ سن لیجئے، پھر میں آپ سے کچھ سوال پوچھنے والا ہوں. کیونکہ جیسا میں بتایا کہ میں آپ کی خیال جاننا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو اس بارے میں کیا لگتا ہے، اور آپ سب بچے بھی اپنا خیال بتائیے. کیونکہ یہ ویڈیو ہمارے یوٹیوب چینل پر نیکسٹ ڈے تک اپلوڈ ہو جاتی ہے، آپ بھی اپنا خیال کمنٹس میں وہاں بتا سکتے ہیں انشاءاللہ. اپنے ابا کو، امی کو بولیے کہ میرا بھی کمنٹ ڈالیے وہاں پر. تو میرے پیارے بچوں، حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الدین النصیحہ، دین خیر خائی کا نام ہے. دین کیا ہے؟ خیر خائی کا نام ہے. پہلے مجھے بتاؤ، خیر خائی کسے بولتے ہیں؟ واٹ از دا میننگ آف خیر خائی؟ کون بتا سکتا ہے؟ وہ بچے کو ملنے والا ہے ایک پینسل، ایک اریزر اور ایک شارپنر، اور یہ کچھ نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ آپ اچھے اچھے کاموں میں آگے آگے رہو انشاءاللہ. اچھے اچھے کام میں پیچھے رہنا چاہیے، آگے رہنا چاہیے؟ آگے. آگے آگے رہنا چاہیے انشاءاللہ. خیر خائی، خیر کا مطلب کیا؟ خیر مطلب حفاظت کرنا. اچھا، خیر یعنی بھلائی، اچھائی. خیر خائی کا مطلب کیا معلوم ہے؟ خیر خائی، ہاں، بہت بھاری ورڈ ہے لیکن میننگ تو سمجھ نہیں ہوگی انشاءاللہ. مطلب کسی کا اچھا چاہنا، کسی کا اچھا چاہنا، کسی کا اچھا چاہنا. تو دین کس چیز کا نام ہے؟ خیر خائی کا نام. دین نے کیا سکھایا؟ ہمارے دین نے خیر خائی، کسی کا اچھا چاہنا. جیسے دیکھو، مثال کے طور پر یہ ایک بچہ ہے جس کا نام ہے، کیا نام ہے اس کا، یہ بچے کا نام کچھ بول، بی، اوکے، نہیں کچھ نام دے دو اس کو. یہ ہے عبداللہ، اور یہ دوسرا بچہ ہے، کیا نام ہے اس کا؟ حمزہ. حمزہ، حمزہ. یہ ہے عبداللہ، یہ ہے حمزہ. اب دونوں کے دونوں ایک دوسرے کا اچھا چاہے تو اچھی بات ہے، کہ برا چاہے تو اچھی بات ہے؟ جب عبداللہ کہیں پر ہے اور اس کی پیٹ کے پیچھے حمزہ اس کو پریشان کرنے کے بارے میں سوچے یا اس کو مدد کرنے کے بارے میں سوچے؟ مدد. اچھا بتاؤ مجھے، آپ لوگ سب سچائی سے بتاؤ، ایمانداری سے بتاؤ، اگر آپ یہاں ہو، ریحان، عبدالسمیع، افرا، یسرا، آپ کی پیٹ کے پیچھے آپ کو کیا اچھا لگے گا کہ یہ دونوں یا کوئی بھی بچے، بہت سارے بچے یا بہت سارے لوگ آپ کا اچھا چاہے تو آپ کو لگے گا اچھا، یا آپ کا برا چاہے تو اچھا لگے گا؟ اچھا. آپ کی پیٹ کے پیچھے پلان بنائیں کہ کیسے آپ کو پھسلائیں، کیسے آپ کو پریشان کریں، کیسے آپ کو ٹربل کریں، آپ کو یہ اچھا لگے گا؟ یسرا، نو. واٹ ول یو لائک؟ نو. کیا اچھا لگے گا آپ کو؟ اچھا. اچھا چاہے تو آپ کو اچھا لگے گا؟ آپ کو کیا پسند ہے ریحان؟ اچھا چاہے تو اچھا. سب لوگ برا چاہے ریحان کو، اچھا لگتا ہے یہ؟ آپ کو کیا پسند ہے؟ اور آپ سب بچوں کو کیا پسند ہے؟ کیا آپ کو یہ پسند ہے کہ کوئی آپ کی پیٹھ کے پیچھے آپ کے لیے اچھا چاہے، یا آپ کو یہ پسند ہے کہ آپ کی پیٹھ کے پیچھے لوگ آپ کے لیے برا چاہے؟ ہاں، سب کو یہ پسند ہے کہ اچھا چاہے. ہاں، پھر آپ دوسروں کے لیے کیا چاہتے ہو؟ اچھا. آپ دوسروں کے لیے کیا چاہو؟ اچھا چاہو یا برا چاہو؟ اچھا. ریحان کو بس ٹرن ہونے دو، پھر بتاتا ہوں میں. ہاں، ایسا پسند ہے آپ کو کہ پیٹھ پیچھے آپ کے لیے بہت سارے دشمن ہیں جو آپ کو پریشان کرنا چاہتے ہیں، آپ کو یہ پسند ہے؟ نہیں. تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یومن احدکم، تم میں سے کوئی تب تک ایمان والا نہیں ہے، حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، جب تک اپنے بھائی کے لیے نہیں پسند کرتا جو خود کے لیے پسند کرتا ہے. آپ کو خود کے لیے کیا پسند ہے؟ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند کرو انشاءاللہ. تو اسلام نے وہی سکھایا کہ آپ کسی کے پیٹھ پیچھے بھی ہو، آپ کسی کے ساتھ ہو، تو کیا چاہو؟
अच्छा चाहो। अदीनुन नसीहा, रिपीट। अदीनुन नसीहा। दीन खैरखाई का नाम है। आप लोग फॉलो करेंगे इंशाल्लाह, लोगों की खैरखाई करेंगे। जाबिर रदलाओ कहते हैं कि जब वो बैत देते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, जब उन्होंने बैत दी और लोग जब बैत देते, डू यू नो बैत क्या है, बैत देना क्या है, पता है आपको? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से वादा लिया। वादा कैसे वादा लेते हैं कि सहाबा हाथ पे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पे अपना हाथ रख के वादा करते, बैत बोलते हैं इसे। हाँ, ये बैत देते, क्या बैत दिए कि मैंने वादा किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, क्या वादा किया, इकामे सलाह वो इताए ज़का, कि मैं नमाज कायम करूंगा, मैं ज़कात दूंगा, वन्नुस्हि लिकुल्ली मुस्लिमिन, और सारे मुसलमानों के साथ खैर खाई करूंगा, सब लोगों के साथ क्या करूंगा, खैर खाई। यह हदीस सही बुखारी किताबुल ईमान में है। सब लोगों के साथ क्या करूंगा, खैर खाई करूंगा। क्या किया जाबिर रदिल्लाहु अन्हु ने, क्या किया, ये वादा किया, प्रॉमिस किया, बिल्कुल सही वर्ड, प्रॉमिस किया, किसे प्रॉमिस किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये प्रॉमिस लेते थे लोगों से, क्या प्रॉमिस लेते थे, नमाज कायम करोगे, ज़कात दोगे, और सारे मुसलमानों के साथ क्या करोगे, खैर खाई। अभी मुझे आप लोग बताओ कि खैर खाई क्यों करना चाहिए, क्या फायदा है? नंबर वन, लोगों की चुगली करेंगे तो सब लोग शैतान बोलेंगे, कोई बुरा बोलेगा, हाँ, और बुरा नहीं बोला तो कोई देख रहा नहीं है, कोई देख रहा नहीं है। अभी मैं किसी की खैर खाई करूं कि नहीं करूं, करो, कोई भी देख रहा नहीं है, फिर क्यों करो, अल्लाह ताला तो देख रहे ना, अल्लाह ताला देख रहे हैं, तो कोई देख रहा है या नहीं देख रहा है, लेकिन अल्लाह कोई देख रहा है या नहीं देख रहा, लेकिन अल्लाह ताला खैर खाई करेंगे कि नहीं करेंगे, करेंगे। कोई नहीं देख रहा है तभी भी करेंगे, कोई नहीं देख रहा है तो करेंगे, करेंगे। कोई नहीं देख रहा है तो, कोई नहीं देख रहा है, अम्मी अब्बा नहीं देख रहे हैं, जरा भी ध्यान नहीं किसी का, फिर तो परेशान करेंगे ना लोगों को, फिर परेशान करेंगे, फिर खैर खाई करेंगे नहीं करेंगे, करेंगे करेंगे नहीं करेंगे, करेंगे। आप बताओ क्यों करेंगे, खैर खाई क्यों करेंगे, क्योंकि सब हम लोग के बारे में अच्छा सोचेंगे, और कोई दिख रहा नहीं है तो अल्लाह अल्लाह तो क्यों करेंगे आप खैर खाई, बताइए, अल्लाह को खुश करने के लिए, किसको खुश करने के लिए, अल्लाह को खुश करने। देखो कितने लोग क्या करते हैं मालूम है, ये है अब्दुल्ला, अब्दुल्ला अभी नहीं दिख रहा है मुझे, अभी मैं इसकी खैर खाई करूं कि नहीं करूं, करो, क्या मैं उसका अच्छा चाहूं कि नहीं चाहूं, चाहो, क्यों, अब्दुल्ला दिख रहा नहीं है, फिर क्यों करूं, अल्लाह ताला देख, अल्लाह ताला देख रहा है, तो किसके लिए करूं, अब्दुल्ला के लिए कि अल्लाह के लिए, अल्लाह, किसके लिए, अब्दुल्ला के लिए, अल्लाह, वो देख रहा है अब्दुल्ला मेरा अच्छा दोस्त बनेगा, अगर मैं उसका ख्याल रखूंगा ना तो अब्दुल्ला मेरा अच्छा दोस्त बनेगा, इसलिए करें, नहीं तो अब्दुल्ला नहीं दिख रहा है, अल्लाह भी खुश हो जाए, अब्दुल्ला भी खुश हो जाए, अल्लाह भी खुश हो जाए, अब्दुल्ला भी खुश हो जाए, दोनों दोनों खुश हो जाए। बच्चों देखो यहाँ पर है ना एक मिस्टेक है, अल्लाह ताला के लिए ही करो, अब्दुल्ला को खुश करने के लिए करोगे ना तो अब्दुल्ला एक दिन बोलेगा कि चलो गलत काम करते हैं, अगर बोला कोई अब्दुल्ला है लेकिन नाम अब्दुल्ला है लेकिन गलत काम करने बोल सकता है, इंसान है वो, तो अब्दुल्ला को खुश करेंगे नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, तो अब्दुल्ला को खुश करनी है, आपको इतनी फिक्र क्यों है, आप फिक्र करो अल्लाह को खुश करनी है, अब्दुल्ला खुद ब खुद खुश हो जाएगा, अल्लाह के जो बंदे हैं नेक बंदे वो अच्छे आपके साथ रहेंगे इंशाल्लाह। हाँ, लेकिन आप अगर लोगों की फिक्र करेंगे और अल्लाह को नाराज करेंगे तो फिर क्या होगा, बुरा, बुरा। देखो बच्चों आपको अच्छा करना है, किस वजह से करना है, फिर से पूछ रहा हूँ, किस वजह से करना है, अल्लाह के लिए, अल्लाह को खुश करने और अब्दुल्ला को खुश करने, सिर्फ अल्लाह को खुश करने, किसको खुश करने, अल्लाह, सिर्फ अल्लाह को खुश करने, याद रहेगा आपको ये बात, अब्दुल्ला के लिए करेंगे आप, फिर क्या बोलते हैं मालूम है लोग, अब्दुल्ला मैंने तुम्हारे लिए पीछे तुम्हारा इतना ख्याल रखा, तुम देखो मेरे साथ क्या कर रहे हो, तुम देखो मेरे साथ क्या कर रहे हो, भड़काएंगे नहीं, क्या होता है ना अब्दुल्ला के लिए अगर आप करोगे ना मायूस हो जाओगे, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मायूस, आपका दिल मतलब खराब है, मतलब सबको परेशान करते, नहीं मायूस का मतलब क्या है ना कि आदमी का दिल टूट जाए, आदमी बोले ओ मैंने अच्छा किया इसके लिए और देखो अब्दुल्ला मेरे लिए क्या कर रहा है, आप बिजनेस कर रहे हो, बिजनेस बिजनेस क्या होता है मालूम है, आप गए हो कोई दुकान पे पाव खरीदने, टॉय खरीदने, पेंसिल खरीदने गए हो, गए क्या देख क्या हुआ बताओ वहां पे, आपने पैसे दिए, हाँ
पैसे हैं आपके पास? ये लो मेरे पास पैसे हैं, ये तुम्हारे पास रखो। दुकान में क्या होता है मालूम है? आप आ रहे हो, कस्टमर हो आप खरीदने आए हो पेंसिल, आपको चाहिए दो पेंसिल, हाँ 20 रुपीज, ये पैसे आपने दिए। वो पेंसिल अब किसकी? मेरी। और ये पैसे किसके? दुकानदार के। हाँ, लेकिन जब आप खैर खाई करते हो ना तो बिजनेस नहीं करो, मालूम है बिजनेस कैसे होता है? पैसे दिए, प्रोडक्ट लिए, अदला बदली, आप आगे वापस, नए अंकल ये पेंसिल नहीं चाहिए मुझे, आप दो वापस, ये लो पैसे वापस, हो गए खत्म। हम लोग बिजनेस नहीं कर रहे हैं, जब खैर खाई करते हैं तो बिजनेस करते हैं क्या? नहीं, बिजनेस नहीं कर रहे हैं, याद रखो ये। हम लोग क्या कर रहे हैं? अल्लाह के लिए कर रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला बदले में क्या देंगे? सवाब, सवाब, निकी देंगे, और निकी हमें कहाँ ले आएगी? जन्नत। और जन्नत कैसी जगह है? बहुत अच्छी जगह है। आपको थोड़ा सा फायदा चाहिए। कुछ लोग क्या करते हैं मालूम है? खैर खाई करते हैं तो बिजनेस करते हैं। बिजनेस कैसे करते हैं मालूम है? अब्दुल्ला मैंने तुम्हारे लिए ये किया, तुम मेरे लिए क्या करोगे? तुम मेरे लिए क्या करोगे? ये क्या है? बिजनेस है। अब्दुल्ला के साथ मत करो। हाँ, आपको अल्लाह ताला मायूस करेगा? हाँ। मायूस मतलब आप करे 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 कुछ नहीं मिला, ऐसा होगा? नहीं। कुछ किया
आपसे नहीं पहुंचेंगे, क्योंकि आपको पता है हर जो अमल है उसके अंदर नेकी भी होती है गुनाह भी होते हैं। हाँ, कयामत के दिन सिर्फ नेकियां सामने आएंगी गुनाह भी सामने आएंगे। गुनाह देखो मेरे बच्चों, आपको सवाब चाहिए नहीं चाहिए? चाहिए, थोड़ा सा चाहिए, थोड़ा सा चाहिए। तो आप किसकी बात सुनेंगे, शैतान की बात सुनेंगे अल्लाह की बात सुनेंगे? अल्लाह। शैतान कहेगा कि देखो बेटा उसके ऊपर हंसो, उसका मजाक उड़ाओ, उसको पिंच करो, अदीनन नसीहा, पिंच करना। आप बिग बॉय हो, ये थोड़ा सा स्मॉल बॉय दिख रहा है, ये कुछ नहीं कर सकता, मैं इसको जाके थोड़ा अभी ट्रबल करूं। तो अच्छी बात है बुरी बात है? बुरी बात है। अदीनन नसीहा। ओके, तो मेरे बच्चों आप लोग ख्याल रखेंगे इंशाल्लाह इस सब बात का। चलो और एग्जांपल बताओ, और एग्जांपल बताओ। किसी के फुटबॉल में से हवा निकाल देना। वेरी गुड, ये क्या है, अच्छी बात है बुरी बात है? बुरी बात। ओके, और बोलो। साइकिल चला रहा हो, स्क्रू फेंक देना। बिल्कुल सही, सही बात बुरी बात? साइकिल तोड़ देना। सही बात बुरी बात? साइकिल तोड़ देना। किसी की साइकिल खड़ी हुई है वो दिख रहा नहीं है, आप साइकिल तोड़ सकते हैं? हाँ, गिरा के धक्का देके ब्रिज पे से। किसी की साइकिल खड़ी हुई दिख रही है आपको, जिसकी साइकिल है वो नहीं है, दूर दूर तक नहीं है, अब आप उसकी साइकिल को तोड़ सकते हैं? नहीं नहीं नहीं। तोड़ सकते हैं? नहीं तोड़ सकते हैं? नहीं तोड़ सकते हैं। नहीं तोड़ सकते हैं। सही बात गलत बात? सही बात, गलत बात। मतलब नहीं तोड़ना चाहिए, ये बात नहीं तोड़ना चाहिए, लेकिन तोड़ना गलत बात है ना? बिल्कुल सही। ओके, और बताइए, और बताइए। अदीन नसीहा, दीन खैर खाई का नाम। देखो मेरे बच्चों, ये है ना, आप जब बाहर जब सड़क पे निकलेंगे ना, आप जब स्कूल जाएंगे, आप जब घर में हो अपने फ्रेंड्स के साथ हो, अपने ब्रदर के साथ हो, अपनी सिस्टर के साथ हो, छोटे भाई के साथ हो, तो तभी आपको रियल है। इसका रियल टेस्ट कहा है मालूम है आपको? ये टेबल पे भी नहीं है, ये तो मिसालें हैं, ये भी थियरी है। कयामत के दिन रिजल्ट आने वाला है, रिजल्ट। लेकिन इसका रियल टेस्ट जो है ना, टेस्ट कहा है? कयामत के दिन टेस्ट का रिजल्ट है। टेस्ट यानी एग्जाम। इसका एग्जाम कहाँ मालूम है? दुनिया में। कहाँ पे मालूम है? स्कूल में। स्कूल, सोसाइटी कंपाउंड में, घर के पास है। आपका कहाँ पे टेस्ट है? आपके घर के अंदर है। आपकी लाइफ में टेस्ट है, आपके लाइफ में हर दिन टेस्ट है, हर वक्त टेस्ट है। शैतान भी आपके पास आएगा, शैतान कहेगा रेहान एंजॉय करना है, थोड़ा एंजॉय करना है, मेरी बात सुनो। शैतान कहेगा किसी को ट्रबल करो, करेंगे? नहीं नहीं करेंगे। नहीं करेंगे? नहीं। क्यों नहीं करेंगे? करेंगे। आपको एंजॉय नहीं करना है? आप उन्हें एंजॉय नहीं करना है? अफवाह बोलो, सच सच बोलो, एंजॉय करना है नहीं करना है? किसी को ट्रबल करेंगे तो एंजॉय करेंगे? नहीं नहीं ट्रबल करेंगे, एंजॉय करेंगे? नहीं करने का। देखो यही बात है, अच्छा काम करने में एंजॉय करो, अच्छा काम करने में एंजॉय करो, किसी को हेल्प करने में एंजॉय करो, अच्छा लगेगा आपको। और किसी को ट्रबल करने में ना, बाहर से भले ही कितना भी आदमी हंस ले, अंदर उसका दिल रो रहा होता है, अंदर जो होता है ना उसके अंदर कोई चीज उसको चुपती है, चुपती है, गलत कर रहे हो तुम अफरा, गलत कर रहे हो रेहान, गलत कर रहे हो दूसरा, तो कोई चीज पोक हो रही होती है, पोक, इंजॉय नहीं कर रहा होता है इंसान। हाँ, इंजॉय सिर्फ है ना वो लोग करते हैं जिनके दिल टोटली खराब हो गए होते हैं, वही लोग इंजॉय करते हैं। अच्छे लोग होते हैं ना, उनको कोई चीज तो बाहर होगा नहीं, हंसेंगे, लेकिन अंदर कोई चीज क्या होती है? चुपती है, चुपती है। क्योंकि किसी को ट्रबल करके अच्छा लगेगा क्या? नहीं। हाँ, किसी की तकलीफ का मजाक उड़ाना अच्छा लगेगा क्या? नहीं। हाँ, नहीं ना। अदीनुन नसीहा, हमारा दीन क्या है? नमाज है सिर्फ, मालूम है आपको? और भी बहुत। हमारे दीन में हम अल्लाह के साथ भी खैर खाई करते हैं, अल्लाह के साथ भी खैर खाई करते हैं। कैसे मालूम है? अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करते। हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी खैर खाई करते हैं। कैसे करते हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करते हैं, उनसे मोहब्बत करते हैं। तो ये खैर खाई है कि नहीं है? है। खैर खाई है कि नहीं है? है। और हम सब लोगों के साथ भी खैर खाई करते हैं। हाँ, क्योंकि हमारा दीन सिखाता ही है खैर खाई। हाँ, हमारे दीन ने क्या ऐसा सिखाया कि सबको ट्रबल करो, बहुत एंजॉय करो, ऐसा सिखाया? हमारे दीन ने क्या सिखाया हमें? हमारे दीन ने क्या सिखाया? क्या है हमारा दीन? खैर खाई का। हमारे दीन का नाम क्या है? खैर खाई। नाम क्या है दीन का? इस्लाम। इस्लाम, इस्लाम ने क्या सिखाया? खैर खाई सिखाया। क्या सिखाया? खैर। मेरे बच्चों क्या होता है ना, हर आदमी की एक सोच होती है। कुछ लोग कैसे होते हैं मालूम है? सेल्फिश होते हैं। खैरगर्ज लोग कैसे होते हैं मालूम है? देखा आपने, सब चीज मुझे चाहिए। और कुछ लोग होते हैं ना, उनको सबको ट्रबल करना अच्छा लगता है। कुछ लोग होते हैं बहुत बुरे लोग होते हैं। लेकिन बच्चों आपको बुरा बनना है, अच्छा बनना है? अच्छा। क्योंकि आपका फायदा है और बहुत बड़ा फायदा है। हाँ,
आपको पता है आप है ना दुनिया में सचमुच खुश रहोगे, आप लोगों के चेहरे पे मुस्कुराहट लाओगे ना, हाँ किसी को आप स्माइल कराओगे ना, अल्लाह ताला आप पे रहम करेगा, अल्लाह का रहम आपको मिलेगा। मालूम है आपको, किसी को ट्रबल करके खुश कभी नहीं होना, किसी को स्माइल करा के खुश होना। और क्यों स्माइल कराएंगे? आपको उससे थैंक यू भी नहीं चाहिए, आपको उससे आपको किससे चाहिए? हाँ किससे उम्मीद लगाओ? अब्दुल्ला से उम्मीद लगाएंगे। अब्दुल्ला मैंने तुम्हारे मुंह पे स्माइल लाया, तुम भी मेरे लिए क्या करोगे? अब्दुल्ला के लिए करोगे? नहीं करेंगे। किसके लिए करेंगे? अल्लाह। देखो बच्चों ये ख्याल रखेंगे इंशाल्लाह, ये अखलाक का बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। देखो हर आदमी की सोच होती है, सेल्फिश लोग होते हैं ना, वो ये सोचते हैं ये भी चाहिए मुझे, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए। लेकिन अच्छे लोग होते हैं क्या सोचते हैं, मैं कैसे किसी के फेस पे स्माइल लाऊं, मैं कैसे किसी की मदद करूं, मुझे उससे नहीं चाहिए बदले में। लेकिन ये आपका नेचर होना चाहिए। नेचर मालूम है आपको, किसी का नेचर ऐसा हो, मालूम है मिसाल के तौर पर मच्छर का नेचर कैसा होता है, आके प्यार करेगा आपको? मच्छर आपको आके बहुत प्यार कर रहा है, मच्छर आके बाइट करेगा, आपका खून पिएगा, ये मच्छर का नेचर है, वो खाना है उसका। लेकिन आप कैसे करेंगे? अब हम लोग एक गेम खेलेंगे इंशाल्लाह। आप सबके पास दो दो बॉल है, आप सबके पास दो दो बॉल है, आपके राइट हैंड में ग्रीन बॉल रहेगा और आपके लेफ्ट हैंड में रेड किस्म का बॉल रहेगा। मैं सवाल पूछूंगा, अगर जो कहूंगा सही बात है तो आप ग्रीन दिखाओगे, और अगर जो कहूंगा वो गलत बात है तो रेड दिखाओगे। आपने सिग्नल दिखाया ना, हाँ तो ये उस टाइप का एक गेम है, सिग्नल है। ओके स्टार्ट करते हैं इंशाल्लाह। अगर थोड़ा सा ही पानी है सब लोगों को चाहिए, और पूरा का पूरा पानी आप ही पी जाओ, सही है गलत है? गलत। ग्रीन या रेड? रेड। ओके सेकंड क्वेश्चन, एग्जाम का टाइम है और एग्जामिनेशन हॉल में कोई बोलता है मुझे जरा कॉपी करने में हेल्प करो, मुझे जरा चीटिंग करने में हेल्प करो, खैर खाई, हाँ ग्रीन या रेड? चीटिंग करने में हेल्प करो ग्रीन है कि रेड है? रेड है। ओके वेरी गुड, करेक्ट आंसर। क्योंकि चीटिंग करने से क्या होता है, सही है गलत है? चीटिंग करना गलत। चीटिंग करना झूठ है कि नहीं? झूठ है। हाँ और गलत काम है, अल्लाह को नापसंद है ये, और वो सामने वाला बच्चा जो चीट करेगा जिंदगी भर वो चीट करने की कोशिश करता रहेगा, इसकी वजह से हमेशा वो फेल होता रहेगा। हाँ तो उसकी मत मदद करो एग्जामिनेशन हॉल में चीटिंग में। लेकिन एग्जामिनेशन से पहले सवाल पूछता है कि मुझे ये सवाल का आंसर नहीं समझ में आ रहा है, प्लीज एक्सप्लेन टू मी, मुझे प्लीज समझाइए, तो आप समझाएंगे नहीं समझाएंगे? समझाएंगे। हाँ समझाएंगे। ओके वेरी गुड माशाल्लाह, अगर आपको पता है तो बिल्कुल समझाएंगे इंशाल्लाह। कोई डायरेक्शन पूछता है और गलत डायरेक्शन आप कोई बताए, डायरेक्शन पूछे और गलत डायरेक्शन बताना, सही जवाब आप लोगों का क्या है? ओके ठीक है। किसी का मजाक उड़ाना, किसी के साथ में हंसना कोई अच्छी चीज पर, साथ में हंस रहे किसी पर नहीं हंस रहे, ओके आपको पता नहीं है? हाँ मतलब हंसने नहीं मना कर रहे हम लोग, हम लोग सिर्फ किसी के ऊपर बस हंसने मना कर रहे हैं, किसी का मजाक उड़ाने मना कर रहे हैं। हम लोग ये नहीं कह रहे हैं कि आप हंसोगे नहीं, हाँ अब आज के बाद से हंसना बंद, ऐसे बोल रहे हैं हम लोग नहीं बोल रहे हैं। ओके गरीब को खाना खिलाना, ओके चॉकलेट थोड़ी सी घर में आई और आप सबके हिस्से की चॉकलेट अकेले खा जाओ, खैर खाइए नहीं, हाँ नहीं है लेकिन चॉकलेट पसंद है तो और बाद में मिलेगी नहीं मिलेगी, अभी तो हाथ में है आपके, भले ही दूसरे की है लेकिन बाद में आएगी नहीं आएगी, तो चॉकलेट खाना सही है गलत है? गलत। सही है गलत है? बाहर से बताओ। ओके गेम जीतने के लिए थोड़ी चीटिंग करना, खैर खाइए नहीं, सब माशाल्लाह समझ में आ रहा है बच्चों को, बारकल्लाह फी। तो बच्चों आप लोगों ने सही जवाब दिए माशाल्लाह। एक देखने का नजरिया होता है, तरीका होता है, मैं चश्मा पहन के देखता हूँ हाँ, लेकिन आपको एक सोच पहन के देखना है, सोच का नाम है क्या? खैर खाई। सोच का नाम क्या है? खैर खाई। अद्दीनुन नसीहा।
देखो मेरे बच्चों, सेल्फिश बन के मत देखना, खैर खाई के साथ देखना, तो आपका बहुत बड़ा फायदा होगा। आप दुनिया में रहोगे तो इंशाल्लाह खुश रहोगे, और आखिरत में कयामत के दिन पहुंचोगे तो वहां भी खुश रहोगे। आप दुनिया में भी कामयाब हो जाओगे इंशाल्लाह, और आखिरत में भी कामयाब। इसी कामयाबी की दुआ करते हैं हम अल्लाह ताला से, और इसी दुआ के साथ आज के इस एपिसोड को खत्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि गिफ्ट आपको मिल गया, अगर नहीं मिला फिर से देखिए एपिसोड। ये एपिसोड में एक बहुत अहम गिफ्ट है जिसका टेस्ट जो है ना, एक बार चॉकलेट खाया खत्म हो गया टेस्ट वैसे नहीं है, इसका टेस्ट आपको रोज जिंदगी भर मिलता रहेगा। लेकिन सवाल ये, आपको चाहिए नहीं चाहिए, तो ले लीजिए गिफ्ट, इंशाल्लाह फायदा आपका है, हम सबका। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हम सबको खैर खाई के साथ जिंदगी गुजारने की तौफीक दे अल्लाह ताला। आमीन वाखर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। देखते रहिए हमारा प्रोग्राम। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.